हेलो नमस्कार, वेलकम बैक टू माय चैनल। आ गई हूँ मैं स्कूल से। आज तो इतनी ज़्यादा मतलब मौसम खराब है। कोरबा में 2-3 दिन हो गया लगातार बारिश, और मौसम जो है वो बिल्कुल खराब हो रखा है। तो थोड़ी सी सब्जी लानी ही थी, तो मैं बुधवारी के पास रुकी और थोड़ी सब्जी लेकर आया। अभी सब्जी महंगे भी हो गए हैं। पिछले हफ्ते में 1 किलो बैगन 20 रुपए में लाई थी, आज मुझे आधा किलो 20 रुपए में मिल रहा था। तो बारिश के कारण ठीक है, उनकी सप्लाई भी कम हो गई है, तो शायद इस वजह से थोड़ी सी कीमत जो है उसमें वो मुझे तो कम से कम महंगा लगा। और भीग के रास्ते के बाजू में बेचते तो ऐसा भी लगता है कि चलो भैया ले लो, बहुत ज्यादा बार्गेनिंग करने की जरूरत नहीं है। तो मैंने भी कुछ सब्जी ले आई और मैं आपको दिखाती हूँ आज मैं क्या लेके आई हूँ। तो फ्रेंड्स, आज मैं लाई धनिया पत्ती। बहुत ही ज्यादा कम दिया और बहुत पानी भरा हुआ है, इसे एक दिन में ही यूज कर लेना पड़ेगा वरना सड़ जाएंगे। और देखो, अच्छा नहीं है, मजबूरी में लाना पड़ा। और इसके बाद है प्याज की, जो हरी प्याज बोलते हैं, स्प्रिंग ऑनियन। ये बहुत ही अच्छा लगता है, ये लेकर आई हूँ मैं। और लाई हूँ मैं एक, देख रहे हैं कितना टेंडर है लौकी। सिर्फ यही वहाँ पे सबसे छोटा मुझे दिखा था तो मैं ले ली। इसके बाद मैं ली हूँ 1 किलो गोभी, फूल गोभी। फूल गोभी बहुत अच्छा मिला, बहुत ताज़े हैं। देखिए, बारिश है फिर भी ताज़ी थी तो मुझे अच्छा अट्रैक्ट किया। और ये नींबू, नींबू थोड़े से महंगे लगे मुझे। और ये छत्तीसगढ़िया लोग मखना बोलते हैं, हम लोग इसे पम्पकिन बोलते हैं, कद्दू। और ये बड़ा सा पत्ता गोभी लेकर आए हूँ, काफ़ी ताज़ी और हरी भरी। तो ये था आज का मेरा ये सब्जी। और पत्ता गोभी के साथ बहुत ही जल्द मैं बनाऊंगी मंचूरियन, आपके साथ रेसिपी जरूर से शेयर करूंगी। तो फ्रेंड्स, आ गई हूँ काम से। तो कुछ चीजें हैं जिनको व्यवस्थित करना बहुत ज्यादा जरूरी है। और शाम भी ऐसा लग रहा है, अंधेरा हो गया है, बिल्कुल अंधेरा सा लग रहा है। इधर से बालकनी से बाहर बहुत ही ज्यादा क्लाउडी वेदर है। वेदर कंडीशन ठीक नहीं है आज का। तो हेलो हाय गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। ये है सवेरा। कल का ब्लॉग मैं कंप्लीट नहीं कर पाई, अभी मैं निकल रही हूँ स्कूल के लिए। और ये ब्लॉग कोशिश करूँगी आज कंप्लीट करने के लिए। तो मैं थोड़ा सा तैयार हो जाती, तैयार इन द सेंस फ्रेंड्स, मुझे लगता है काम पे जाते हैं, नो मैटर व्हाट वी थिंक फ्रॉम इनसाइड, हाउ वी आर फ्रॉम इनसाइड, वी शुड लुक गुड। हम फ्रेश नहीं दिखेंगे तो काम अच्छे से नहीं होगा, और प्रेजेंटेबल होना बहुत ज़रूरी है। नो मैटर हु यू आर, हाउ यू आर। कभी कभी बहुत दर्द में होते हैं, बुखार होता है या कुछ थोड़ा सा अच्छा नहीं लगता, कभी लो फील करते हैं, तभी हम अपना काम उसी शिद्दत से करने की कोशिश करते हैं और हम थोड़ा सा चेंज करके ही जाते हैं। दिस इज कॉल्ड लाइफ। एंड आई एम डन, इतना ही चाहिए। और सबसे बड़ा जो जरूरी चीज़ है वो है मेरा चश्मा। चश्मा के बिना काम नहीं चलता है। तो अब मैं तैयार हो चुकी हूँ, अब निकलने के लिए थोड़ा सा टाइम है। एक टीचर के लाइफ में बहुत सारे स्ट्रगल्स होते हैं फ्रेंड्स। बाहर से जैसा चमकदार दिखता है कि हाँ प्राइवेट स्कूल के टीचर्स है, बहुत ऐसा नहीं है। हर दिन स्ट्रगल रहता है। आप सभी को पता है, बच्चों में बहुत सारे चेंजेस आ चुके हैं। आज के बच्चे जो है हमारे ज़माने के बच्चे की तरह नहीं, ये स्मार्ट है। तो टीचर को स्मार्टर होना पड़ता है, बहुत सारा मेहनत करके जाना पड़ता है। हम उनके सामने फंबल ना हो, कहीं कंफ्यूज ना हो, इसलिए सभी बहुत कड़ी मेहनत करते हैं। इस चीज़ को हम सभी को एटलीस्ट अप्रिशिएट करना बहुत ज़रूरी है। सारे टीचर्स के लिए मेरे तरफ से एक बड़ा वाला थैंक यू है कि थैंक यू टीचर्स, यू आर मेकिंग दिस पॉसिबल। और आपको मैं बता दूं, मैं यहाँ पे थोड़ी सी बायस दूंगी, पुरुषों से ज़्यादा महिलाएं टीचर्स हैं इंडिया में। और महिलाएं, आपको तो पता है, ऑलराउंडर होती हैं। क्यों?
क्योंकि हमें अपना घर भी देखना पड़ता है और स्कूल भी देखना पड़ता है। ऐसा नहीं है कि स्कूल में काम कर लिए और घर में फ्री। नो, हर चीज़ को तालमेल बिठा के भी हम वो मेहनत करते हैं, अपने नॉलेज को पॉलिश करते हैं कि कहीं कोई कसर ना रह जाए। हर दिन पढ़ते हैं साहब, बिना होमवर्क का बच्चों को पढ़ाना या सिखाना नामुमकिन के बराबर है। आज का बच्चा न सिर्फ क्लास में पढ़ता है, वो क्लास में पढ़ने से बहुत पहले से ही गूगल में पढ़ लेता है, यूट्यूब में पढ़ लेता है, ट्यूशन में पढ़ लेता है। तो आपको क्लास में टेस्ट करने आता है, आपकी काबिलियत वहीं पे परखी जाती है। तो जो भी टीचर्स मेरे इस वीडियो को देख रहे हैं, उनके लिए मेरी एक पीस ऑफ एडवाइस होगी कि बी हार्ड वर्किंग, बी ऑनेस्ट, कीप ट्राइंग, डू योर होमवर्क प्रॉपर्ली। ये सारी चीज़ें बहुत ज़रूरी है। और एक रोल मॉडल होना ज़रूरी है। हमारे पास अगर कोई रिसोर्स पर्सन आते हैं, हमें ऐसा लगता है कि उनको सब कुछ आना चाहिए, है ना? ही और शी शुड नो एवरीथिंग। तो हमारे बच्चे भी यही एक्सपेक्ट करते हैं। क्लास में टीचर आई या आया, ही और शी शुड नो एवरीथिंग। एटलीस्ट अपने सब्जेक्ट रिलेटेड चीज़ों को पता हो। हाँ, कई बार ज्ञान कम पड़ता है, तो उस तरह के सिचुएशन में आप उसे आगे के लिए छोड़ दीजिए। अगर कहीं आप कंफ्यूज हो रहे हो, स्टूडेंट्स आई डील विद इट टुमारो। तो कल तक आपके पास टाइम है, आप कुछ भी करो, उसका सॉल्यूशन निकालिए। उसको सॉल्यूशन सिर्फ निकालना नहीं है, समझ के बच्चों के सामने अच्छे से प्रेजेंट करिए। तो काम भी बन जाएगा और बात भी नहीं जाएगी, है ना? तो फ्रेंड्स, जीवन में कुछ ना कुछ करते रहना चाहिए, चाहे वो कुछ ना कुछ बहुत ही छोटा क्यों ना हो। छोटी सी एक कोशिश और वो चीज़ करने की होनी चाहिए, ताकि कम से कम खाली समय मिले और एक सुकून की नींद मिले। अब देखें ना कि जो दिन भर हार्ड वर्क करते हैं बाहर, जो काम करने वाले लोग हैं, वो कहीं पे भी सो जाते हैं बेखौफ और गहरी नींद में सो जाते हैं। इसके एवज में कई बार महंगे पलंग, महंगी गद्दियाँ हमें वो सुकून की नींद नहीं दे पाता है। बेचैन होते हैं, नींद नहीं आती है करके एक बीमारी आ जाती है, इसके लिए हम डॉक्टर के पास भी चले जाते हैं। तो अच्छी नींद कब आएगी साहब? जब हम बिजी रहें, अपना समय प्रोडक्टिव वे से इस्तेमाल करें। जितना आप हमारे दायरे में है, हमें जितना करते बनता है, उतना काम तो कम से कम करना ही चाहिए। बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट होना कहीं न कहीं हमारे शरीर को लेथार्जिक और आलस देके जाता है। धीरे-धीरे हमारी आदत ही बंद हो जाती है। कुछ चीज़ें जो है हम करने की कोशिश ही नहीं करते, तो करना ही नहीं चाहते धीरे-धीरे, है ना? वो जो विलिंगनेस है वो बंद हो जाता है। तो कहते हैं ना, कोशिश करने वाले की कभी हार नहीं होती है। कोशिश करते रहना चाहिए। तो आज के लिए इतना ही। मिलते हैं बहुत जल्द एक और वीडियो के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, मस्त रहिए, जबरदस्त रहिए। बाय बाय। वॉच माय चैनल।